ਵੱਡੀ ਬੀਬੀ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਪੱਕੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਆਹ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਮਠਿਆਈ ਆ ਖਾਓ ਲਾਓ ਲਾਓ ਨਾ ਚਾਚਾ ਤੂੰ ਇੰਨਾ ਖੁਸ਼ ਕਿਉਂ ਹੈ ਜੇ ਤੇਰੀ ਧੀ ਦਾ ਵਿਆਹ ਸੋਹਣੇ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਕਰੋ ਬੀਬੀ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਡੇ ਤੂੰ ਜਾ ਚਾਚਾ ਮੁੰਸ਼ੀ ਹਿੰਦੀ ਗੱਲ ਦਾ ਬੁਰਾ ਨਾ ਮਨਾਈ ਸੱਚ ਪੁੱਛੋ ਨਾ ਬੀਬੀ ਜੀ ਤੇ ਅੱਜ ਚੋਰੀ ਸਾਹ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਕੋਈ ਰੌਣਕ ਆਈ ਹੈ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਆ ਭਾਈ ਆ ਭਾਈ ਦੋਸਤੋ ਤੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਯਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਤਾਇਆ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਯਾਰਾਂ ਬੇਲੀਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾਵਾਂ ਓਏ ਕਾਲੇ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵੀਂ ਨਾ ਵੇ ਚਾਨੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮੁਸਾਫਿਰ ਹਾਂ ਜਿਹਦੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਬੜੀ ਦੂਰ ਹੈ ਅਤੇ ਪੈਂਡਾ ਬਹੁਤ ਲੰਮਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਮੰਜ਼ਿਲ ਲੱਭਦੀ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬੇਸ਼ਾਨੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਹਯਾਤੀ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੇ ਨਾਮ ਲਾ ਚੁੱਕਾ ਹਾਂ ਸ਼ਾਦੋ ਸ਼ਾਦੋ ਜਿਹੜਾ ਘੋੜੇ 'ਤੇ ਸਵਾਰ ਮੇਰੇ ਖਾਬਾ ਹੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾ ਉਹ ਹਾਂ ਹਾਂ ਕੀ ਹੋਇਆ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਅੱਜ ਬੜੇ ਗੁੱਸੇ 'ਚ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਕੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਮੇਰੇ ਫੈਸਲੇ ਦੀ ਬੜੀ ਤਕਲੀਫ ਹੋਈ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਮਾਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣਾ ਮੇਰੇ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਆ ਗਏ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਵਰਗੇ ਡਾਕੀਏ ਨੂੰ ਲੁੱਟ ਕੇ ਕਰਨਾ ਵੀ ਕੀ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲੇ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਲੁੱਟਣਾ ਕੀ ਹੈ ਹਜ਼ਾਰ ਦੋ ਹਜ਼ਾਰ ਬਸ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਮੇਰੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਕੀ ਹੈ ਇਹ ਦੱਸ ਨਾਲ ਵਾਲੇ ਪਿੰਡ ਕੀ ਲੈਣ ਜਾਣਾ ਤੇ ਉਸ ਕੁੜੀ ਨਾਲ ਕੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨਾ ਲਾਲਾ ਹੋਏ ਨਾ ਹੋਏ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਬਲਾਵਲ ਦਾ ਕੰਮ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਰਾਜ ਰੋਕ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਤੀ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਕੀਨਾ ਠੀਕ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਲਾਲਾ ਇਹ ਤਾਂ ਠੀਕ ਕਹਿੰਦੀ ਪਰ ਹੁਣ ਕਰੀਏ ਕੀ ਜੇ ਗੱਲ ਪੂਰੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਫੈਲ ਗਈ ਤਾਂ ਸਕੀਨਾ ਦੀ ਲੰਗੜੀ ਵੀ ਟੁੱਟ ਸਕਦੀ ਹੈ ਦੇਖ ਚਾਂਦਨੀ ਪੁੱਤਰ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹ ਸਭ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਜੋ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੋ ਔਰ ਦੋ ਚਾਰ ਦਾ ਹੀ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਦੋ ਔਰ ਦੋ ਪੰਜ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਹੋਇਆ ਕੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰਦਾ ਇਸੇ ਪੁੱਤਰ ਉਹਦਾ ਹੱਕ ਹੈ ਮੁਨਸ਼ੀ ਇਸ ਪਿੰਡ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਬੀ ਏ ਵਾਲੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਮਾਸਟਰ ਲੱਭ ਕੀ ਗੱਲਾਂ ਪਏ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਰਕਾਰ ਮਾਸਟਰ ਹਵੇਲੀ 'ਚ ਵਾੜਨ ਲੱਗੇ ਹੋ ਉਹਨੂੰ ਚੌਧਰੀ ਰੁਸਤਮ ਨੂੰ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਨਾ ਇੱਥੇ ਰੱਫੜਾ ਪੈ ਜਾਣਾ ਵੱਖ ਵੱਖ ਨਾ ਕਰ ਏ ਹਾਲੀ ਧੀ ਪਿਓ ਦੇ ਘਰ ਏ ਤੂੰ ਮਾਸਟਰ ਲੱਭ ਵੇਖ ਲਓ ਸਰਕਾਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਤੁਹਾਡਾ ਚੌਰੀ ਬਲਾਵਲ ਉਹ ਗਰਮ ਜੀ ਤਬੀਅਤ ਐਵੇਂ ਗਰਮੀ ਖਾ ਜਾਏਗਾ ਜੀ ਓਏ ਉਹਦੀ ਇਹ ਜੁਰਤ ਕਿ ਉਹ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗਰਮੀ ਖਾਏ ਉਹ ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਜੋ ਕੁਛ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਠੀਕ ਸਮਝਾਂਗਾ ਉਹ ਹੀ ਕਰਾਂਗਾ ਜੇ ਇਸ ਰਿਸ਼ਤੇ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਅੱਬਾ ਤੂੰ ਇਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸਕੀਨਾ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹੈ ਤੇ ਮਰਦ ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਸਤੇ ਜਾਨ ਵੀ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਭਾ ਮੁਰਾਦ ਅੱਬੇ ਦੀ ਗੱਲ ਦਾ ਬੁਰਾ ਨਾ ਮਨਾਈ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਚਾਲੇ ਠੀਕ ਕਰ ਲੈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਪਛਤਾਏਗਾ ਪਛਤਾਉਂਦੇ ਉਹ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾੜੇ ਹੋਣ ਮੈਂ ਕੋਈ ਮਾੜਾ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰਾ ਚਾਨਣ ਹੈ ਜਿੰਨਾ ਚੱਕਰਾਂ 'ਚ ਤੂੰ ਹੈ ਕਿਹੜੇ ਚੱਕਰ ਓਏ ਤੂੰ ਜੰਗਲ 'ਚ ਕੀ ਕਰਨ ਜਾਣਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਤੇ ਮੈਂ ਸ਼ਿਕਾਰ ਕਰਨ ਜਾਣਾ ਰਾਸ਼ਨ ਪਾਣੀ ਗੋਸ਼ਤ ਸ਼ਰਾਬ ਹਰ ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਨਾਲ ਲਿਜਾ ਕੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਅੱਬਾ ਜੀ ਲਾਲਾ ਤੂੰ ਹਵੇਲੀ ਜਾ ਤੇ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਇਸ ਮੰਗਣੀ ਭਾਰੋਂ ਦੱਸ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਹਿਮਾਇਤ ਹਾਸਲ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਮੁਰਾਦ ਜਾਣ ਨੂੰ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੀ ਛੱਡ ਇਹ ਸਾਡੀ ਭੈਣ ਸਕੀਨਾ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਹੈ ਅਤੇ ਜੇ ਇਸ ਵਾਰਦਾਤ ਵਿੱਚ ਬਲਾਵਲ ਦਾ ਹੱਥ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਉਹ ਅੱਗੋਂ ਮੁੜ ਜਾਏਗਾ ਅਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਟਲ ਜਾਏਗੀ ਲਾਲਾ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਬਹਿ ਬੈਠ ਜਾ ਅੱਛਾ ਇਹ ਦੱਸ ਕੇ ਉਹ ਤੇਰੀ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਲੀ ਕੁੜੀ ਕੀ ਨਾਂ ਸੀ ਉਹਦਾ ਹਾਂ ਚਾਂਦਨੀ ਕੈਸੀ ਰਹੀ ਉਹਦੀ ਸਾਲਗਿਰਾ ਬਸ ਠੀਕ ਹੀ ਸੀ ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਪਰਾਉਣਾ ਸਾਂ ਉੱਥੇ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਪਰਾਉਣਾ ਸੀ ਆਹੋ ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਮੁਰਾਦ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਚੱਲੀਏ ਲਾਲਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਅਸਮਾਨ ਦਾ ਫਰਕ ਮਿਟਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਮੁਰਾਦ ਤੂੰ ਹੀ ਤਾਂ ਇਹੋ ਹੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸ਼ਾਦੋ ਅਤੇ ਤੇਰੇ ਦਰਮਿਆਨ ਜ਼ਮੀਨ ਅਤੇ ਅਸਮਾਨ ਦਾ ਫਰਕ ਹੈ ਫਿਰ ਵੀ ਲਾਲਾ ਸ਼ਾਦੋ
साढ़े बिच ही है तो वह शहरी लोग ने। यार छड़ इन्हां गल्लां नूं, तू उस कुड़ी नाल विआह करके तो अपने आने वाला वक्त संवार, इन्हां जगीरदारां दे चक्कर च ना पाओ। लाला तू जानना है ना मैं तो शादो तुझे नूं बचपन तो पसंद करने। बचपन के मेल जोल की गल होर होंदी मुराद, जवानी च परेशानी का बायस बन जाते हैं। नाले तेरा ते शादो दा व्याह एक अनहोनी गल है, हवेली दे लोग बड़े जालम ने। तू छड़ लाला इस गल्ला नू, तू हवेली जाके सकीना ते शफीक दी मंगनी दी गल कर, ए बाद दियां गल्लां ने। ठीक है मैं जाना। सरकार ऐतकी मेले ते कुत्तियां दी लड़ाई भी करवानी है। ना करिया कर। मुबारक होवे तेनू, ए धीआं भैणां जिन्नी छेती अपने घरां नूं चलियां जाण चंगा हुंदा है। ए किथे मंगी? चौधरी फतेहमंद दे पिंड दा डाकिया जी, पोस्टमैन इलमदीन दा पुत्तर शफीक। अच्छा अच्छा चलो ठीक है, विआह ते किसे शायद दी लोड़ होवे ते मैनूं जरूर दसी। चरसा बड़ी मेहरबानी। चरसो आखो तो किसी दिन मुंडे नूं लै के आवां तुहानूं मिलाण वास्ते। किसे दिन दा की मतलब, मैं तो कहना कल ही लै के आ, वो साडे पिंड दा जवाई है, साडी इज्जत है। कल नहीं आ सकता चरसा। कल नहीं आ सकता की मतलब? जख्मी है ते मंजी ते पिया है। जख्मी है ते मंजी ते पिया है? चरसा कुछ लोगों ने उन्हें मारिया कुटिया ते आख्या जे उन्हें साडे घर नाल कोई तलक रख्या ते उन्हूं जानो मार देणगे। आए कौन ने वो लोग है जिन्होंने इस पिंड दे जवाई दे उत्ते हाथ चुके है, कौन ने? चल साहब सुने के फतेहमंद दे पिंड दे ने जी। अच्छा तू फिक्र ना कर, मैं आपे निबड़ लांगा उन्हां नाल। गल सुन, वो यार तेरा एक भरा सी मुराद, सुनया वो अजकल किसी शहर च कोई आला तलीम हासिल करन गया है। चल साहब मैनू कोई ज्यादा पता तो नहीं, एम ए वगैरह कर रहा जी। अच्छा अच्छा यार किन्ने वरे हो गए ने उहदी शक्ल वेख्या, छोटा जिहा सी ऐस हवेली च निकर पा के कदे इधर नूं दौड़ जांदा सी कदे इधर नूं दौड़ जांदा सी। उदों तेरी माँ जिउंदी सी ना उहदे नाल आउंदा हुंदा सी ते उहनूं वी किसे दिन घल दे इधर। चल साहब हुण ते वाहवा गभरू होया, शहरी बाहू लगदा जे। माशाला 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 ठीक है, होर सुना? बस ठीक है जी, मैं चल साहब तुहानूं मिलाण वास्ते भेजांगा जी उहनूं मैं। हाँ ठीक ठीक है ना चल साहब, ठीक है, अल्लाह हाफिज़ जी। अल्लाह हाफिज़। चौधरी फतेह मोहम्मद दे बंदे ने। पर लाला उन्होंने मैनू क्यों बुलाया? तेनू वेखन ले, पर मुराद अली मेरा दिल डरदा है, जालमा दी दुश्मनी भी बुरी ते दोस्ती भी बुरी। ओ एदे चन्ना डरन वाली कड़ी गल है लाला, आखिर वो मेरे सहुरियां दा घर है। मैं तेनू कहा सी ना लाला कि एक दिन हालात बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, तू वेख लवी। अज उन्होंने मैनू हवेली बुलाया ना, तो एक दिन अपनी धी का हाथ भी मैनू मेरे हाथ च दे देंगे। मुराद अली तू इन्हें चौधरी नहीं जानता, इन्हों की हर हमदर्दी के पिछे कोई ना कोई गरज जरूर होंगी है। वेख लवेंगे इन्हों की गरज भी, हले तो मैं इस गल दिलचस्पी है कि वह अपने होने वाली अजवाई तो वेख लैन। तेन तो हर वेले मस्ती चढ़ी रही मुराद अली। पर मेरा दिल डरदा यार। लाला है तेरी शदीद मुहब्बत दा रद्द अमल है। अच्छा भाइया जो दिल कर दे कर। चल निकल। हाँ भाई की बनाया जाए इतने दिनों से? देखो जनाब यह भी उन्होंने इंजीनियर आने का टाइम वापस जाने का टाइम। तो सिक्योरिटी का की बंदोबस्त है? सिक्योरिटी का कोई खास बंदोबस्त नहीं, बस एक अद्धा गनमैन होता है। हमला करने लिए अगले महीने दियाँ इश्कार लिया डेटा ठीक रहन गया। अगले महीने क्यों, इस महीने क्यों नहीं? वो इसलिए कि जो टाइम यो ही रहा तो अगले महीने तक अद्धे घंटे का फर्क पै जाएगा तो मगरब का अंधेरा छा जाएगा। यह तो बड़े काम की गल दसी तू मैं। हनेरे च काम होर भी सौखा हो जाता है। किन्ने को गैर मुल्की ने? कोई चार या पांच हो गए, बाकी सारे इतों के ने। तो ठीक है कोई बंदा भेज के तो इन्होंने गैर मुल्की फोटो खिंचवा लो। यह भी कम हो जाएगा सरकार। तो ठीक है कम साडा होगा तो ना बुलावल दा लगेगा। क्या हाल है डाक बाबू?
हूँ ठीक है, घर बैठे तंग आ गया, मैं हूँ बाहर चलने को पता लगा जिन्ना तेन मारिया। नहीं हाले तो नहीं पता लगा, पर पता लग जाएगा। ऐ कौन ने ऐ ऐ ते चोरी बिलावल दे बंदे ने, ऐ ते बड़े खतरनाक बंदे ने। यही से जिन्हें मैंने मारिया से। अच्छा चलो कुछ करना वा, ठीक है। लंगा कौन है? अस्सलाम वालेकुम। तुसी हाल चाल ना पूछी, तुसी अपनिया सट्टा दी सुना। सट्टा तो हूँ ठीक ने, लाला हूँ किधर ने? वड्डा लाला पहले ही गया, ते छोटा लाला चौधरी निसार दी हवेली। चौधरी निसार दी हवेली? सकीना मेनू मारने वाले बंदे चौधरी निसार दे पुत्र चौधरी बिलावल दे बंदे सी, ते मैं उन्हें हुणे ही सिहाण के आया वा। सची मुची एदा मतलब है साडा शक ठीक ही सी? सकीना मैं किसे चौधरी को नहीं डरता, मैं तो चाहना वा कि साडा विआह छेती ना हो जाए। वड़िया तो पहले मुश्किल है। सकीना मैनू तेरे सिवा कुछ नहीं चाहिए। लाले नाल गल कर ले, मैनू की पक्की गल है? पक्की टीट। आज दरअसल मैं तेन एक एहजा काम लई बुलाया जेड़ा तेरे सिवा कोई नहीं कर सकता। जनाब तुसी हुक्म ते करो। गलजन पुत्र मैं अपनी वड्डी धी का ब्याह फतेह मुहम्मद के पुत्र रुस्तम ने कर दिता। जी मैं सुनिया चोर साहब। पर असी उहदा ब्याह बी ए पास करन तो बाद करांगे, ये साडा नाजो नाल वादा सी। जी मैं सुन रहा। पर हुण मसला ये वे कि वह सिर्फ अंग्रेजी च कमज़ोर है, बाकी मजमूना दे परचे दे गए तो वह पास हो गई है। अजे उन्हें इस साल का परचा देना अंग्रेजी का। तो चोर साहब मेरे लिए की हुक्म? मैं चाहना ये वा कि जदों तक तू इस पिंड च इस हवेली च आके उन्होंने अंग्रेजी पढ़ा दिया कर। पर मैं चौधरी साहब गल ए मुराद कि तू बचपन तो इस हवेली च आउंदा जांदा रहा है, तेरे माँ प्यो भैन भरा सारे इस हवेली च काफ़ी देर तक रहे ने। वो तो तुहाडी गल ठीक है, पर वो कुड़ी है तो मैं मैनू तेरे ते भरोसा है पुत्र। चौधरी साहब वो ठीक है तू अपना मुँह बंद रख, तो चल जा हूँ इतों। मुराद पुत्र तू मेरी उस धी नूं अंग्रेजी पढ़ा के इस काबिल कर दे कि इस साल अंग्रेजी के परचे च पास हो जाए। ओ जी चौधरी साहब मैं पढ़ा जरूर दें, लेकिन वो छोटे चौधरी बिलावल वो चौधरी मैं हाँ, इस हवेली का मालिक मैं हाँ, जागीरदार मैं हाँ, धी मेरी है, तू फिक्र ना करी। पर एक गल का ध्यान करी कि मैं तेरे वालों कोई शिकायत ना आए। चौधरी साहब कभी हो सकता है जी, मैं हाजिर हो जाऊंगा जी पढ़ाने लई। शाबाश, लै फिर कल तू ऐसा ना कर, कल तो तू 3 बजे इतने आ जाया कर हवेली। जी ठीक है जी, मैनू इजाजत दे सर। ठीक है दाफ। सलाम बाबा जी। वालेकुम अस्सलाम। सजाद नहीं हैगा, उहदा छोटा भरा मुराद अली वो शहर गया है ना वड्डियां जमातां पास करन। पर अब्बा जी उहदे ते मुकाबले दे इम्तिहान हो रहे ने। तैनूं किस तरह पता? अब्बा जी उहदी भैण है ना सकीना, उहदे कोलों पता लगा मैनूं। अच्छा तो अफसर बन लगा है तो सानू पुछे नहीं। अब्बा जी पढ़न लई किसी दी इजाजत दी लोड़ नहीं पैंदी। असीं इस पिंड दे जागीरदार हां,
साढ़े तो पूछे बगैर इस पिंड की चिड़ी भी पर नहीं मार सकती। अब्बा जी हुन जमाना बदल गया। ओ उत्थे बदल गया है। नाजो कल तो तेन पढ़ाना आ रहा है, छेती ना तैयारी कर ली। अब्बा जी वीर ने इस गल का किन्ना रफड़ पाना है ए सोचा तुसी? ओ जो कुछ भी करेगा मैं आप निपड़ लांगा। नाजो पुत्र एक गल का ध्यान रखी, इस हवेली की रिवायात का ख्याल रखी, साड़ी इज्जत ते कोई गल ना होवे, ते जे कोई गल साड़ी इज्जत तक पहुंची ते याद रखी असी गला वड़ना भी जानने। सलाम अलैकुम लाला। वालेकुम सलाम। लाला मीज की पे करना? ओ पट्टे खराब ना हो जाए, सामने दिया सा। अच्छा तू छड़ इस गल नू यार, तू उठे ना कर देनी जी, तू कल शहर जा रहे हैं ते तेरे इम्तहान ने। क्यों कह देंदा लाला, उन्होंने पता ना लग जाता कि मैं इतने पेंड ही हाँ। चलिया मैं तेन सचमुच शहर भेज देंदा। लाला तू तू इन्ना डरना क्यों है? एक दिन तू ही जाना उस हवेली च रिश्ता लैके। बकवास बंद कर, साड़ी जान ते बनी हुई ते तेरे सिर ते इश्क सवार होया है। मौत एक दिन आनी है लाला, फिर उधर तो डरना कादा। तू वो गाना नहीं सुने हो, जब प्यार किया तो डरना क्या। ओहो मुराद ना तो शहजादा सलीम है ते ना वो नारकली, पर अकबर बादशाह दी शक्ल च चौधरी मौजूद है, उन्हें तेन कंध च चिनवा देना ते असीं देखते रह जावांगे। लाला उन ते चौधरी की हिमायत तो बगैर असीं सकीना का विआह भी नहीं कर सकते। तो शफीक ने भी पछाण लिया कि बंदे बलावल दे सन। तू ठीक आखना मुराद, पर तू तू फिक्र ना कर लाला, मैं बड़ी एहतियात दे नाल पढ़ावांगा अपनी साली नू। तू बड़ा ही कमीना यार, चला हुण चलिए, देर भी होंदी मैं जाणा। चला तो मिल गया मास्टर, तो तू कुछ नहीं कर सकया। तो सरकार मैं की करदा, चोर साहब आप ही फड़ लिया ने, बल्कि फड़ना भी की हो साडे पिंड दा कि मुंडा जी उहदा भरा छोटा पढ़दा शहर, उहनू फड़ के लै आए। साडे पिंड दा मामूली बंदा शहर पढ़दा है, उहनू फड़ के लै आए, तो तुसी तमाशा वेख रहे हो। ओए मेरे पिंड च एक बंदा भी इहो जिहा नहीं जिहड़ा अपने हाथ नाल अपना नाम लिख लवे। वाह जी वाह, की चौधर है। हाँ इहनू कहिंदे आ बादशाही। ओ जनाब तुहाडा ते चोरी निसार दा की मुकाबला, इसे करके तो आया सी तुहाडे दर ते कोई मेरी मदद करो। ओए इस ढिल ने ते उहनू इस मुकाम ते पहुंचाया। ओ बिस्मिल्ला छोटे चोर साहब आ गए। ओ चक्करबाजा तू इत्थे की पिया करना? दस प्यो दी उम्र दा बंदा ते उहनू चक्करबाजा आखण डे? क्यों मैं गलत कह रहा? चक्कर नहीं चलांदा तू। हुण जिहड़ा चक्कर तुहाडी हवेली च चलना है ना, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਂਭਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਇੱਕ ਜਵਾਨ ਮੁੰਡਾ ਇੱਕ ਜਵਾਨ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਆਉਂਦਿਆ, ਉਹ ਵੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ। ਉਹ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਹੋਰੇ ਕੀ ਪੜ੍ਹਾ ਜਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ। ਕੀ ਬਗਣਾ ਪਿਆ? ਵੇਖ ਪੁੱਤਰ ਸਾਡੀ ਨੂੰਹ ਨੂੰ ਇੱਕ ਗੈਰ ਮਰਦ ਪੜ੍ਹਾਏਗਾ, ਉਹ ਲਾਹਨਤ ਹੈ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਤੇ ਅਤੇ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਤੇ ਵੀ। ਚਾਚਾ ਮੈਂ ਉਹ ਲਾਹਨਤ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਪੈ ਜਾ ਉਹ ਮੂੰਹ ਵਿਖਾਣ ਚੋਗਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ। ਜਾ ਫਿਰ ਇਸ ਬੇਗਰਤੀ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰ। ਜ਼ਰੂਰ ਰੋਕਾਂਗਾ, ਹੁਣ ਹੀ ਜਾਣਾ ਵਾ। ਉਹ ਵੇਖੇ ਮੁਨਸ਼ੀ ਬਰੂਦੀ ਸੁਰੰਗ ਜਿਹੜੀ ਅੰਦਰੋਂ ਅੰਦਰ ਹੀ ਪਾਟਦੀ। ਮੰਨ ਗਿਆ ਚੋਰ ਸਾਹਿਬ, ਇਸ ਕੰਮ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਚੈਂਪੀਅਨ ਹੋ। ਅੱਬਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗੈਰਤ ਕਿੱਥੇ ਸੌਂ ਗਈ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਇਸ ਹਵੇਲੀ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਤੂੰ ਵੀ ਉਹੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਇਸ ਹਵੇਲੀ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਨਾਲੇ ਗੱਲ ਸੁਣਾਏ, ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਬੋਲਣ ਲਈ ਆਵਾਜ਼ ਨੀਵੀਂ ਰੱਖ ਕੇ ਬੋਲਿਆ ਕਰ। ਗੱਲ ਜਦੋਂ ਆਨ ਤੇ ਅਣਖ ਦੀ ਹੋਏ ਨਾ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਉੱਚੀਆਂ ਹੋ ਹੀ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ। ਬਕਵਾਸ ਬੰਦ ਕਰ ਤੇ ਦਫਾ ਹੋ ਜਾ ਇੱਥੋਂ।
तेरिया याशियां ते बदमाशियां ने अज मैनू वो दिन विखाया है कि मैं अपनी धी का विआह उस बौने न करन तुर पिया। गैरियां दे बूए ते मैनू फकीर बन के जाना पै रहा है। औरतों का काम है मर्दों वास्ते कुर्बानियां देनियां, ते हमेशा तो होंदा आया वे। ते नाले चाचे फतेह मामा ने तड़ी इज्जत बचाई सी। रब दा दित्ता है की कुछ नहीं सी साडे कोल, रुपया पैसा जमीन जायदाद तेरिया अयाशियां ते बदमाशियां ने बर्बाद कर दिता मैनू। और तेनू इस गलत राह ते पाण वाला कौन है? फतेह मामा तो चाहता है कि मैं पैसे धेले वालों हौला होके ओदियां सारियां शर्तां मान लवां। तुसी खाम खा चाचे फतेह मामा नाल वैर पाया होया। आए हुण तू जा आए ते कर अपनियां बदमाशियां ते याशियां, मैं अपनी होर बर्बादी नहीं होण देंगा। अरे गल सुन, हवेली दे मामले च तैनू बोलण दी कोई लोड़ नहीं। चंगा फिर मैं तैनू दौलतां दे ढेर ला के विखावांगा, पर जिहड़ा कम तुसी करन चले हो ना ओहदे उत्ते सारी बरादरी थू थू करेगी। ओह करदे रहण जो करदे ने, मेरी लोड़ वेले कौण खलोता मेरे नाल? सिर्फ मेरी धी नाजो। ओए जे ओ बीए करना चाहती है ते की हर्ज है? ओए जालमो, ऐ फांसी तो पहले मुजरम नूं पुछा जांदा है कि ओदी आखरी ख्वाहिश की है। केड़ा तीर मार लेना उन्हें बीए करके बजी? ओए तीर मारे ना मारे, ए ओदी ख्वाहिश है ते मैं ओदी खुशी लई हर किसे नाल टक्कर लै सकना वा। उन्हें मेरी जिंदगी ते इज्जत दोवें बचाईयां ने। ठीक है, जो ताड़ा दिल करदा तुसी करो, पर याद रखना मेरी अखा इस हवेली की इज्जत वल लगी रहनगी। जो मैनू कोई भी गल गैरत के खिलाफ लगी तो मैं तानू पुछे बिने इस हवेली नू अग ला दियांगा। अग ते इस हवेली की खुशियां नू लग ही गई है बलावला, ते अग तेरे राही इस हवेली तक पहुंची है। मुश्किल